मुल्क के जिस जिस कोने में भी सैलाब आया हुआ है, आप सबको गवाह बना के सबसे पहले उन लोगों से गुजारिश करना चाहता हूं कि आप अपने आप को अकेला ना समझें। पाकिस्तान में बसने वाला हर शख्स आपके साथ मौजूद है। हर साहिब ईमान आपके लिए दुआ गो है। लोगों के दिल धड़कते हैं, घरों में माएँ बेटियां बहनें आपके लिए दुआ करती, और बड़ी जल्दी अल्लाह तबारक व तआला इस मुश्किल से निकलने के असबाब पैदा करें।